without which we wouldn't have been able to achieve IMF program. Hopefully, this will be the last IMF program Pakistan will be seeking. And thereafter, through our hard work, efforts, and of course, hand-holding by our brotherly country, Saudi Arabia, Pakistan, will be marching towards economic progress and prosperity. And inshallah, we will build on to it in times to come. Hopefully, I'll be returning back to my home, not second home, home Saudi Arabia, middle of next month. And before that, we have a lot of work to do. We had discussed. سعودی عرب کا پاکستان میں سرمایہ کاری بڑھانے کا اعلان 2.8 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری پر اتفاق سرمایہ کاری میں مزید اضافے کی خوشخبری دونوں ممالک کے درمیان 27 مفاہمتی یادداشتیں بڑھ کر اب 34 ہو چکی ہیں وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ مشترکہ نیوز کانفرنس کرتے ہوئے سعودی وزیر سرمایہ کاری خالد بن عبدالعزیز نے کہا طے پانے والے 27 سمجھوتوں سے 5 پر عمل درآمد ہو چکا وزیر اعظم شہباز شریف کی سعودی ولی عہد سے مفید ملاقات ہوئی پاکستان اور سعودی عرب اقتصادی شراکت داری کو مضبوط بنا رہے ہیں وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا پاکستان اور سعودی عرب مل کر ترقی کے منازل طے کریں گے یقین ہے دونوں ممالک سمجھوتوں کی ٹائم لائن پر عمل کریں گے انشاءاللہ آئی ایم ایف کا یہ آخری پروگرام ہوگا دوسری جانب وزیر اعظم شہباز شریف کا دورہ سعودی عرب مکمل قطر چلے گئے وزیر اعظم امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی سے ملاقات کریں گے شہباز شریف نے کہا قطری قیادت کے ساتھ تعلقات کے فروغ کے لیے تعمیری بات چیت کا منتظر ہوں ثقافتی نمائش کا افتتاح کروں گا زہر آلود فضا کو کنٹرول کرنے کے لیے ہنگامی اقدامات لاہور کے مختلف علاقوں میں گرین لاک ڈاؤن نافذ گرین لاک ڈاؤن ایریاز میں تعمیراتی کاموں پر پابندی عائد موٹر سائیکل رکشوں کا داخلہ بند کمرشل جنریٹرز کے استعمال پر بھی پابندی رات 10 بجے کے بعد شادی ہالز بند ہوں گے اوپن باربیکیو اور کھلے فوڈ پوائنٹس پر رات 8 بجے کے بعد پابندی ہوگی کوئلے اور لکڑیاں جلانے والے فوڈ پوائنٹس بھی بند ہوں گے ہاٹ اسپاٹ علاقوں میں ڈیوس روڈ ایجرٹن روڈ ڈیورن روڈ کشمیر روڈ شملا پہاڑی ایمبٹ روڈ ریلوے اسٹیشن ایمپریس روڈ کوئن میری روڈ شامل گرین لاک ڈاؤن والے علاقوں میں 4 نومبر کے بعد سے سرکاری اور نجی دفاتر میں ورک فرام ہوم ہوگا سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ اسپیشل بچوں کے اسکولوں میں کل سے چھٹی ہوگی ضرورت پڑی تو پرائمری اسکولوں میں بھی چھٹی پر غور کیا جائے گا آج کل پاکستان میں پنجاب کے اندر خصوصاً لاہور میں ایشو ہے اسموگ کا تو یہ ڈپلومیسی ہمیں انڈیا کے ساتھ کرنی ہے میں سوچ رہی ہوں کہ انڈین چیف منسٹر جو پنجاب کے چیف منسٹر ہیں ان کو خط لکھوں کہ یہ ایک سیاسی مسئلہ نہیں ہے یہ ایک انسانی مسئلہ ہے جس کے اوپر اگر ہم بھی اقدامات اٹھا رہے ہیں تو انڈین سائڈ سے بھی میچنگ رسپانس ہونا چاہیے وہی اقدامات ہونے چاہیے ہواؤں کو تو نہیں پتہ کہ بیچ میں لکیر ہے جب تک دونوں پنجاب مل کر اقدامات نہیں کریں گے ہم اسموگ سے لڑ نہیں سکتے مریم نواز کا بھارت سے اسموگ ڈپلومیسی کا اشارہ بھارتی وزیراعلی پنجاب کو خط لکھنے پر غور مریم نواز نے کہا اسموگ کا مسئلہ سیاسی نہیں انسانی ہے جب تک دونوں پنجاب مل کر اقدامات نہیں کرتے ہم اسموگ سے نہیں لڑ سکتے لاہور کے گرد جدید ٹیکنالوجی سے گرین رنگ بنانے کا فیصلہ لاہور گرین ماسٹر پلان کے تحت درختوں کی دیوار بنائی جائے گی صنعتی علاقوں میں شجرکاری بڑھانے کا بھی فیصلہ تعلیمی اداروں اور طلبہ کو بھی گرین فورس کا حصہ بنانے کی ہدایت لاہور کا ایئر کوالٹی انڈیکس تھوڑا بہتر لاہور آلودہ ترین شہروں میں دوسرے نمبر پر آ گیا اے کیو آئی انڈیکس آج 200 سے اوپر نہ گیا ہواؤں کا رخ بدلنے سے فضائی آلودگی میں کمی آئی اے ٹی سی اسلام آباد کے جج ابوالحسنات کے رویے پر اسلام آباد ہائی کورٹ سخت برہم انسانی دہشت گردی اسلام آباد کے جج سے وضاحت طلب کر لی آسم سواتی کی جسمانی ریمانڈ کے خلاف درخواست پر سماعت کے دوران جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے پوچھا سائبر ٹرائل میں بھی اس جج کے کارنامے دیکھے ہیں یہ ابھی تک یہی ہیں اور پھر ایسے ہی کام کر رہا ہے ہم نے ممبر انسپیکشن ٹیم کو لکھا تھا اس کو فوری واپس بھیجا جائے یہ جج آرڈر دے کر تاریخ دیتا ہے پھر ضمانت مسترد کر دیتا ہے دنیا کی کسی عدالت میں اس طرح کی ناانصافی نہیں ہوئی جو اس نے کی اس آدمی کو یہاں رکھا ہوا ہے تاکہ ان کی سیاسی سرگرمیاں
कर सके। वजारत कानून इसको सपोर्ट कर रही है, कह रहे हैं यही काम करो, इसीलिए तुम्हें बिठाया हुआ है। क्या अबुल हसनात की अदालत में कैमरे लगे हैं? समाप्त, कल तक मुलतवी। सरबरा जे यू आई मौलाना फजल रहमान का कहना है कि इदारे हमारी आंखों का तारा हैं, मगर इदारों को भी अपनी जिम्मेदारी का एहसास होना चाहिए। पहले दिन से कहा है इलेक्शन धांधली ज़्यादा है, आज भी यही कहते हैं। इलेक्शन तो हो जाते हैं मगर नतीज कोई और मुरतब करता है। हर असम्बली ने इस्टेबलिशमेंट की गरिफ मजबूत की, आज भी इस्टेबलिशमेंट को मजबूत किया जा रहा है। बात करो तो गद्दार कहा जाता है, कहा जाता है हमारी कुर्बानियों पर शक कर रहे हो। डी आई खान में तकरीब से खिताब में कहा जमहूरियत का मकसद निज़ाम में आवाम की मर्जी है। तरमीम की बदबू अभी तक गई नहीं है तो दूसरी बदबूदार तरमीम जो है वो ला रहे हैं, इसको हम लोग कंडेम करते हैं। ऐसी तब्दीलियाँ की जाए जो कि डंडे के जोर पे की जाए, तो ऐसी सूरत हाल में मुल्क के अवाम कैसे अपना मुस्तकबिल रोशन देख सकते हैं? जो हुकूमत इस वक्त बैठी हुई है वो बेसाखी होते हैं। ये सब जो है तो बड़ा लम्हे फकरी है। पूरी जो मुल्क की जो एक अमन अमान की सूरत हाल है उस पर बिल्कुल तवज्जो नहीं है, जिसकी वजह से जरायम भी बढ़ रहे हैं, लोग अपने आप को गैर महफूज समझते हैं। पानी पीटीआई जल्द आ रहे हैं, ओपोजिशन लीडर उमर अयूब का दावा। कहा बुशरा बीबी को मेरिट पर केसेस से बरी किया गया, मुतालबा किया स्पीकर और चेयरमैन पार्लिमानी कमेटी अरकान की हिफाजत करें। कहा एक बदबूदार तरमीम की बू गई नहीं, दूसरी की आ गई। शिबली फराज बोले 26वीं तरमीम डंडे के जोर पर की गई, हुकूमत बेसाखियों के सहारे खड़ी है, ये चल तो सकती है दौड़ नहीं सकती। उधर GHQ हमला केस में मुलजमों पर फर्द जुर्म 8 नवम्बर तक मौखर कर दी गई। 532 PTI कारकुनान की जमानतें मंजूर। ATC इस्लामाबाद का 20,000 के मचलके जमा कराने का हुक्म। ATC लाहौर में जना हाउस जिलाओ घेराव केस, अदालत की बानी की बहनों और उमर अयूब समेत मुलजमान को शामिल तफ्तीश होने की हिदायत। लंदन में साबिक चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा और पाकिस्तानी हाई कमीशन की गाड़ी पर हमला। वफाकी वज़ीर दाखला मोहसिन नकवी का नोटिस, मुलव्वस अफराद के खिलाफ एक्शन का हुक्म। शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट मनसूखी की हिदायत। मोहसिन नकवी ने कहा मुलजमान के खिलाफ पाकिस्तान में FIR दर्ज कराएंगे। साबिक चीफ जस्टिस की गाड़ी पर हमला अफसोसनाक है, नादरा को हमलावरों की फौरी शनाख्त का हुक्म दे दिया। किसी को ऐसे हमले की इजाजत नहीं दे सकते, वाके पर खामोश नहीं बैठ सकते। काजी फैज ईसा को धमकियों का सामना था तो सिक्योरिटी फराहम क्यों नहीं की गई? सुप्रीम कोर्ट के पास तलवार या खजाने का कोई कंट्रोल नहीं, अवामी एतमाद खत्म हुआ तो अदलिया की आज़ादी कमजोर पड़ जाएगी। जस्टिस अथहर मिनल्लाह का मालूमात तक रसाई के केस में इजाफी नोट लिखा, मालूमात तक रसाई का हक बदनवानी के खिलाफ एकला है। आर्टिकल 8 बुनियादी हकूक को ख़त्म या महदूद करने वाली कानून साजी से रोकता है, ये नाकाबिल तसव्वुर है कि सुप्रीम कोर्ट शहरियों के बुनियादी हकूक छीन लें। सुप्रीम कोर्ट को मालूमात तक रसाई को रोकना नहीं चाहिए, आज खुद मालूमात तक दस्तियाबी को अपनाना होगा। शहरियों को मालूम की फराहमी के लिए दरख्वास्त दायर करने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। मालूमात तक रसाई के कानून को सख्ती से नाफिज किया जाए। भारतीय वज़ीर दाखला अमित शाह सिखों को निशाना बनाने में मुलविस हैं। भारतीय वज़ीर दाखला ने कैनेडियन शहरियों के खिलाफ ऑपरेशन का हुक्म दिया। नजर कत्ल केस में कैनेडियन नायब वज़ीर ख़ारजा डेविड मॉरिसन का कौमी सलामती कमेटी में इंकशाफ। कहा मैं नहीं, अमरीकी अखबार में अमित शाह के नाम की तस्दीक की थी। सेक्ट फॉर जस्टिस के रहनुमा गुरपतवंत सिंह पन्नू ने कहा अमित शाह ने खालिस्तान की हामियों को पकड़ने के लिए एजेंसीज को हथियार बनाया। अमित शाह की पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ अमरीका और कैनेडा की सलामती के लिए खतरा हैं। भारतीय हुकाम ने इल्जामात को मुस्तरद कर दिया। रहनुमा PTI शेर अफजल मरवत का कहना है कि बानी PTI ने आइंदा एहतजाज के लिए नई कमेटी बनाने की हिदायत कर दी है, मैं भी नई एहतजाजी कमेटी का हिस्सा हूँगा। बानी PTI को बताया अब तक होने वाले एहतजाज ठीक नहीं थे। अली अमीन गंडापुर ने एहतजाज की जो हिकमत अमली बनाई वो ठीक नहीं थी। बानी PTI की फैसलों की तफसीलात सलमान अकरम राजा बताएंगे। बा
पानी पी टी आई और बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस की समाअत तफ्तीशी ऑफिसर मियाँ उमर नदीम पर 33वीं बार भी जरा मुकम्मल ना हो सकी। नैब प्रोसिक्यूटर का बुशरा बीबी के वकील के सवालात पर एतराज। नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा गैर जरूरी सवालात पूछकर अदालत का वक्त जाया किया जा रहा है। अदालत ने प्रोसिक्यूशन का एतराज दुरुस्त करार दे दिया। समाअत कल तक मुलतवी। बुशरा बीबी पेशावर से अडियाला जेल समाअत के लिए पेश हुई। बानी पीटिया को भी कमरा अदालत में पेश किया गया। कार सरकार में मुदाखलत के केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ईमान मजारी और शौहर हादी अली के जिस्मानी रिमांड का फैसला मुअत्तल कर दिया। पुलिस को नोटिस, कल तक जवाब तलब। सानहे मॉडल टाउन की दूसरी जेआईटी के खिलाफ केस, लाहौर हाई कोर्ट ने समाअत के लिए 7 रुकनी नया बेंच तश्कील दे दिया। सरबराही जस्टिस शहबाज रिजवी करेंगे। 7 रुकनी बेंच 1 नवंबर को समाअत का आगाज करेगा। दरख्वास्त मुदाई पुलिस अफसर अब्दुल कादिर की जानिब से दायर की गई। दरख्वास्त गुजार ने पंजाब हुकूमत की दूसरी जेआईटी की तश्कील को चैलेंज कर रखा है। जेआईटी के खिलाफ दरख्वास्त 2019 में दायर की गई थी। वज़ीर-ए-आला पंजाब का अकलियती बरादरी के लिए तोहफा, 20 दिसंबर से माइनॉरिटी कार्ड जारी करने का ऐलान। कार्ड के जरिए मुस्तहिक अफराद को 10,500 रुपये दिए जाएंगे। लाहौर में दिवाली तकरीब में शिरकत, 1400 हिंदू खानदानों में 15,000 रुपये के चेक तकसीम। मरियम नवाज ने खिताब करते हुए कहा अकलियतें हमारे सर का ताज हैं। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज ने लाहौर में नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल का संग बुनियाद रख दिया। तकरीब से खिताब में कहा अल्लाह का शुक्र है आज नवाज शरीफ की ख्वाहिश पूरी हो गई। कैंसर अस्पताल 920 बिस्तरों पर मुश्तमिल होगा। कैंसर के हर स्टेज के मरीज का इलाज होगा। अस्पताल मुल्क भर के आवाम के लिए है। वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा ने डिजिटल महासिल के नाम से पोर्टल का इजरा कर दिया। अली अमीन गंडापुर ने कहा पोर्टल के इस्तेमाल से आमदनी में इजाफा होगा, इदारों की कारकर्दगी में भी इजाफा होगा। पोर्टल से पता चलेगा शहरियों को जुर्माने किस कानून के तहत लगाए गए। पैंतालीस शहरों में गैर मनकूला जायदाद की सरकारी कीमत बढ़ा दी गई। FPR ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। जायदाद की कीमत में तकरीबन 5% का इजाफा मार्केट रेट्स के 80% के मसावे कर दिया गया। कराची, लाहौर, पिंडी, इस्लामाबाद समेत 11 बड़े शहरों में पुराने प्रॉपर्टी रेट्स बरकरार। गैर मनकूला प्रॉपर्टी के नए सरकारी रेट्स का इतलाक 1 नवंबर से होगा। मुल्क में महंगाई 3.5 साल की कम तरीन सतह पर। सितंबर में महंगाई की शरह 6.9% पर आ गई। वजारत खजाना की महंगाई पर रिपोर्ट जारी। बताया रवां माली साल के 3 माह में तरसीलात में 38.8% इजाफा हुआ। माली जखायर 11 अरब डॉलर से तजावज़ कर गए। रिपोर्ट में कहा गया आइंदा महीनों में महंगाई की शरह में मजीद कमी मुतवक्के है। चीनियों की सिक्योरिटी के बगैर CPEC नहीं चल सकता। चीन का 2 टोक पैगाम। एक्सप्रेस ट्रिब्यून और उस्नामा एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामाबाद में तैनात चीनी सफीर ने कहा 6 माह में 2 मोहलिक हमले नाकाबले कबूल हैं। चीनी शहरियों पर हमलों में मुलाविस लोगों को सख्त सजा देनी चाहिए। हम मिलकर दहशतगर्दों के खिलाफ क्रैक डाउन कर सकते हैं। सेमिनार से खिताब करते हुए जांग ज़ाइडोंग ने कहा चीन पाकिस्तान के साथ इक्तिसादी तआवुन को मजीद गहरा करना चाहता है। उम्मीद है पाकिस्तानी हुकूमत चीनी शहरियों के लिए मुनासिब माहौल फराहम करेगा। छब्बीसवीं आइनी तरमीम दुरुस्त सिम्त में उठाया गया एक कदम है। पार्लियमान को आइन में तरमीम का इख्तियार है। एतराज किस बात का है। स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक अहमद खान की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा अली अमीन गंडापुर भी परवेज खटक वाले ही काम कर रहे हैं। रियासत को चाहिए वो अपनी रिट कायम करे। जिस जमात का मंशूर इंतजार होगा उससे बात नहीं होगी। सिंध के सीनियर वजीर शर्जिलीना मेमन का कहना है कि तालीमी इदारों में मनशियात के टेस्ट की शुरुआत कर ली है। बच्चे का टेस्ट करके उसके वालिदैन को बताएंगे। यही वक्त है एक्शन लेने का। हमारी आइंदा नस्लों का सवाल। अब हम चेक पोस्टों से आगे जा रहे हैं। मनशियात के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया है।
डिस्कोस के सितंबर के महाना फ्यूल चार्जेस एडजस्टमेंट पर नेप्रा की अवामी समात मुकम्मल। नेप्रा डाटा की मजीद जांच पड़ताल करेगा, इसके बाद फैसला जारी करेगा। डिस्कोस ने फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में 71 पैसे फी यूनिट कमी की दरख्वास्त दे रखी है। मुनफरद अंदाज के हामिल असिस्टेंट कमिश्नर कराची हासिम मकबार को अहदे से हटा दिया गया। ज़राए के मुताबिक सिंध हुकूमत ने अहदे से हटाने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया, उन्हें SNGAD रिपोर्ट करने की हिदायत कर दी। टिकटॉक के बानी चीन के अमीर तरीन आदमी बन गए। असासों की मालियत तकरीबन 50 अरब डॉलर हो गई। असासों में 43% इजाफा हुआ। जुमले हाजिर जवाबी और मसा आज भी ताजा। मशहूर पंजाबी मेजबान दिलदार परवेज भट्टी को मद्दाहों से बिछड़े 30 वर्ष बीत गए। और लाजवाब गीतों के तकलीफकार मारूफ मौसीकार ख्वाजा रशीद अहमद की 40वीं बरसी। कोयल, झूमर, शीरी फरहाद और हीर रांझा जैसी यादगार फिल्मों का म्यूजिक दिया। फनी खिदमत के अतराफ में सितारा इम्तियाज से भी नवाजा गया।